सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल और सिंपली वेलकम इफ यू आर अ न्यू व्यूअर। तो आज हम बात करने वाले एक पीसी बिल्ड की जो आप 30,000 रुपीज़ के अंदर बना सकते हैं। और ये बिल्ड में मैंने एक 19 इंच का मॉनिटर, कीबोर्ड और माउस और एक यूपीएस भी इंक्लूड किया है। तो चलिए बिल्ड शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्रोसेसर की। तो इस बिल्ड में मैं Ryzen 5 3600 यूज़ कर रहा हूँ, जो आपको Intel i5 9th Gen से भी अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। और इसको मैं इसलिए चूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसमें 6 कोर और 12 थ्रेड है, जो मतलब बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। इसे 3.6 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक किया रहता है और इसे ओवरक्लॉक करके आप 4.2 गीगाहर्ट्ज़ तक पुश कर सकते हो। और इसमें अलग से CPU कूलिंग फ़ैन ख़रीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी एक फ़ैन इंक्लूडेड रहता है। तो अब हम बात कर लेते हैं मदरबोर्ड की। इसमें हम Asus का A320MK मदरबोर्ड यूज़ करने वाले हैं, जिसको यूज़ करने से पहले आपको बायोस अपग्रेड कर लेना पड़ेगा। अगर आपको वो नहीं आता तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो लिंक दे दूँगा, जिसे देखकर आप समझ जाओगे। इस मदरबोर्ड में कौन से पोर्ट्स दिए गए हैं ये आप यहाँ से देख सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं रैम के बारे में। तो हम इस बिल्ड में Corsair Vengeance DDR4 8GB सिंगल चैनल रैम यूज़ करने वाले हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है, और थोड़ा ज़्यादा से मेरा मतलब है 1000 रुपये, तो आप इसमें 4GB के 2 स्टिक यूज़ कर सकते हो, जो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा। बढ़ते हम अपनी स्टोरेज की तरफ। तो सबसे पहले हम इसमें यूज़ करने वाले वेस्टर्न डिजिटल ग्रीन 120GB SSD। और SSD हमने इसीलिए इंक्लूड की है क्योंकि SSD आपके कंप्यूटर का बूटिंग टाइम बहुत डिक्रीज़ कर देता है, मतलब बहुत जल्दी आपका कंप्यूटर बूट हो जाएगा। और हार्ड डिस्क में हमने इंटेल सीगेट की तरफ से आने वाला 500GB का हार्ड डिस्क यूज़ किया है, जिसमें आपका जितना भी गेम सॉफ्टवेयर वगैरह वगैरह मतलब मेन चीज़ जाएगा। बात करें अगर पावर सप्लाई की, तो यहाँ पे हमने Zebronics की तरफ से आने वाला 450 वाट का पावर सप्लाई यूज़ किया है, जो कि इस बिल्ड के लिए मोर देन एनफ होने वाला है। नेक्स्ट हमारे लिस्ट में है नेटिस की तरफ से आने वाला एक वाईफाई कार्ड, जो हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि सबके घर में वाईफाई लगा हुआ नहीं होता है। तो अगर आपके कंप्यूटर में ये वाईफाई कार्ड इंस्टॉल्ड रहेगा, तो आप डायरेक्टली वाईफाई अपने मोबाइल डाटा से कनेक्ट करके चला सकते हो। तो जैसा कि मैंने कहा था, इसमें मैंने मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस और यूपीएस भी इंक्लूड किया है। तो सबसे पहले बात करते हैं मॉनिटर के बारे में। AOC की तरफ से आने वाला 19 इंच मॉनिटर है। एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है, यानी ये रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है और बजट में तो ये बहुत ही बेस्ट है। कीबोर्ड और माउस के केस में मैंने डेल का KB216 कीबोर्ड और MS116 माउस का कॉम्बो यूज़ किया है। बात करें अगर यूपीएस की, तो आप कोई भी सा भी यूपीएस मार्केट में जाके 1500 रुपये तक में जो मिल जाए वो आप ले लेना, वो आपके काम आ जाएगा। बात करें अगर कैबिनेट की, तो मैंने इस बिल्ड में 500 रुपये कैबिनेट को दे रखे हैं, यानी मैं 500 रुपये से ज़्यादा का कैबिनेट नहीं लगाने वाला। लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है, आपको गेमिंग लुक चाहिए, तो आप ऑनलाइन मार्केट से ये 3 कैबिनेट 2500 या 2000 तक में ख़रीद सकते हो। बात कर लेते हैं हम प्राइस के बारे में। सारे प्राइस ऑफलाइन प्राइस है, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, और ये लॉकडाउन के पहले के प्राइस है। इसमें प्रोसेसर आपको पड़ेगा 12,000 रुपये का, मदरबोर्ड 4,000 रुपये का, रैम 3,000 का, और अगर आप डुअल चैनल के लिए जाते हो तो 4,000 का पड़ेगा। SSD और HDD मिला के पड़ेगा आपको 1,500 रुपये का। पावर सप्लाई 700 रुपये का पड़ेगा। वाईफाई कार्ड 800 का। मॉनिटर 3,500 का, जी हाँ 3,500 का। कीबोर्ड माउस कॉम्बो पड़ जाएगा आपको 1,000 रुपये का। यूपीएस जैसे मैंने कहा 1,500 रुपये का ले लेना, और कैबिनेट प्राइस मैंने 500 इंक्लूड किया है। तो टोटल 30,000 होता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।